तो भाई क्या हुआ अगर इस इंजन को स्टार्ट करके डुबा दिया जाए पूरा का पूरा पानी के अंदर, तो देखते हैं कि ये चल पाता है या नहीं चल पाता है। ये हमारे पास है कि इंजन और इसमें लगा हुआ थोड़ा सा पेट्रोल की बोतल और ये दो वायर है इसके, जिसको आपस में टच करने से ये ऑफ हो जाता है। हम डालने वाले इसको ये बाल्टी में पूरी ठंडा ठंडा पानी है इसके अंदर और देखने वाले क्या होता है। चलिएगा देखते हैं, चलिएगा पहले इसको चालू कर लेते हैं और देखते हैं फिर क्या होता है। ये क्या है, शुरू होते से खत्म हो गया भाई, इसका तो काम खत्म हो गया। इस चक्कर में लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, क्योंकि हमारा इंजन हो गया पूरा पूरा ख़राब। कमेंट करें ऐसे एक्सपेरिमेंट के लिए।